ਅਸੀਂ ਸਭ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਹਰ ਜੂਨੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਘਾਸ ਫੂਸ ਪਹਾੜ ਦਰਿਆ ਸਭ ਕੁਛ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਹੀ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਹੈ, ਸਭ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ, ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜੂਨੀਆਂ ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ। ਹਰ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਨੂੰ ਉੱਤਮ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਸਭ ਜੂਨੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸੇ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜੋ ਅਹੁਦਾ ਉਸਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਤਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਉਹੀ ਗੁਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਜੋ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ। ਫਿਰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਉਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਆਪਦੀ ਉਨਤੀ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੁੱਧੀ ਨਹੀਂ, ਸੈਂਸ ਨਹੀਂ, ਦਿਮਾਗ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਦੀ ਉਨਤੀ ਬਾਰੇ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਸੀਂ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤਾ, ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੇ, ਕਿਉਂ ਕੀਤੇ, ਔਰ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਪਿੱਛੇ ਹਦਾਇਤ ਛੋੜ ਗਏ ਹੈ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਦਿਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਮੀਆਂ ਹਨ। ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜੀ ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਬੜਾ ਹੀ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਤਸੰਗ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉੱਤਮ ਤੋਂ ਉੱਤਮ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਤਸੰਗ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਤਸੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗ ਦੋਸ਼ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਸੁਆਂਤੀ ਬੂੰਦ ਹੈ ਉਹ ਕੇਲੇ 'ਚ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕਫੂਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹੀ ਬੂੰਦ ਅਗਰ ਬੇਕਾਰ ਕਲਰ ਵਾਲੀ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਬੇਕਾਰ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹੀ ਸੁਆਂਤੀ ਬੂੰਦ ਅਗਰ ਪੱਠ 'ਚ ਡਿੱਗ ਜਾਵੇ ਉਹ ਪੱਠ ਆਪਣੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਰਾਖ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਉਹ ਵਾਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਵੇ ਉਸਦੀ ਤਵਾਸ਼ੀਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸੱਪ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਵੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹ ਪਪੀਹੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਸੁਆਂਤੀ ਬੂੰਦ ਪੈ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਲ ਭਰ ਪਿਆਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਬੂੰਦ ਉਹੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸੰਗ ਦੋਸ਼ ਜੈਸੀ ਜੈਸੀ ਉਹਨੂੰ ਸੰਗਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਵੈਸਾ ਵੈਸਾ ਰੂਪ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੂੰਦ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਜੂਏ ਬਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਕਬਾਬੀਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰਾਬ ਕਬਾਬ ਜੂਆ ਖੇਡਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸਾਧੂ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਅੱਛੇ ਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੁਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀਰੇ ਤੜਫ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਬਣਾਏ ਹੀ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਖੁਰਾਕ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀਆਂ ਬਾਣੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਖਾਸ ਕਰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲੋਕ ਕਿੰਨਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਭਰੋਸਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਤਾਲੀਮ 'ਤੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਿਤਾ ਅੱਛੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਵੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਮੰਨੇ ਨਾ, ਇੱਕ ਦੁਨਿਆਵੀ ਪਿਤਾ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਗਾ।
जेड़ा महात्मा गुरु नानक परमात्मा नूं मिल गया है, अगर असीं उहदी सिक्ख्या तों अलग जा रहे हैं, किस तरह वो साढ़े ते खुश होएगा। तुसी लाहौर दी साखी जो दुनी चंद दे नाल होई है, तुसी उस नूं पढ़ के देख सकते हो कि किस तरह दुनी चंद दे पास लाहौर गुरु नानक देव जी महाराज गए, वो अपने पिता दा दे श्राद्ध कर रहे सी। खैर उन्होंने काफ़ी कुछ उन्होंने सुनाया भी देख जिंदे माँ बाप का आदर करना ही भगती है, अच्छा है। मोया पिछो जो मर्जी तुसी उन्होंने खवाओ पियाओ वो किसी के फायदे विच नहीं गा। सब कुछ समझा के फिर वो कहन लगे कि तू जिहदी खातर ये खीर प्रसाद खवा रहा है, तेनों पता है भी उहदी खुराक है या नहीं? वो कहिंदा जी मैनू की पता है, साढ़े जो वड्डियां दी रीत चलाई है मैं तो वह कर रहा है। वो कहन लगे देख जी ये तो सोचना होएगा, शायद तेरे वड्डियां नूं पता होवे तेनों ना पता होवे। वो कहिंदा जी मैनू पता नहीं। हुण गुरु नानक देव जी महाराज दिलां दीआं जाणदे सन, वो कहन लगे देख वी दुनी चंद तेरा पिता बगियाड़ दी जून विच है, फलानी झाड़ी च है, वो कईआं दिनां तों भुखा है, तू उत्थे जा। ये उहदी खुराक नहीं गी, बगियाड़ दी खुराक तां मीट हुंदा है, वो सदा ही खांदा है, अन्न घास वगैरह तां वो खांदा ही नहीं गा। वो कहिंदा जी मैं उस जानवर की किस तरह बोली समझूंगा, हो सकता है मैनू देखण सारी वो फाड़ खाए, वो इंसानों नू खाण वाला जानवर है। वो कहन लगे नहीं मैं तेरे नाल वादा करदा हाँ ऐसा नहीं होएगा, तू उहनू समझा सकेगा वो तेनू समझा सकेगा। गया वो पुछण लग्या कि पिता जी थोड़ी ये जून किस तरह बनी, ऐसा क्यों होया? वो कहन लगा देख बेटा मैं सारी जिंदगी शाकाहारी रहा, मैं मांस का भोजन नहीं किया, अफसोस है जब मेरा अंत समा आया मेरे गमांड कोई आदमी मीट रिंद रहा सीगा, मैनू उसकी वाशना आई, मेरी सुरत भी उस पास खिंची गई, मेरे श्वास निकल गए, जिहड़ी सुता सी अंत मता सुगता वो उस थाई मैनू आके ओह जी जून मिली। ये मेरे आखिरी मेरी कहानी है। हुण तुसी सोच के देख लो अगर एक वाशना नाल भैड़े ख्याल आउण नाल ही सानू ऐसी जून मिल सकती है जिहड़े असीं सारी जिंदगी गर्दना मरोड़दे हैं जानवरां दीआं, अपना स्वाद बनाने हैं। कदे असी सोचा है कि गुरु नानक की कहता है? गुरु नानक कहते हैं लय दिते बिन रहे ना कोए, जिहदा तुसी गल कटदे हो वो जरूर तुहाडा कटेगा, क्योंकि परमात्मा का निगम है, कुदरत का कानून है, वक्त ते दिन चढ़दा है, वक्त ते रात आउंदी है, वक्त ते बारिश मौत पैदाइश तुसी देखी जाने हो किस तरह मंडल हर एक उहदे कानून मुताबक चल रहे है। अगर ये सब कुछ असं अखां दे सामने देखते हैं कि ये नहीं हो सकता गा कि जो ये कहते हैं कि प्यारे लय दिते बिन कोई नहीं रह सकता गा। कबीर साहब कहते हैं मास मास सब एक है, मुर्गी हिरनी गाए। वो कहते एक तरीके नाल मात पिता बिन बाल ना होए। वो कहते माता पिता की पैदाइश तो बगैर कोई जीव जंतु पैदा नहीं हो सकता गा, चाहे इंसान है चाहे हवान है कुछ भी है, एक ही तरीके ना जन्म लेने हैं। मास मास सब एक है, मुर्गी हिरनी गाय आंख देख नर खात है ते बादे जमपुर जाए। महाराज सावन कहते होंगे सी केड़ा एडा समझदार व्यक्ति है जेड़ा एक थोड़े जे जीव के चस्ते पिछे मुड़के आपकी गर्दन कटाउंदा फिरे। की असी कदे गुरु ग्रंथ साहिब दे विच सदने कसाई की कहानी पढ़ी है? वो दिल नूं हिला देने वाला वाकया है, पर असी गुरु ग्रंथ नूं पढ़ते जरूर हैं, पढ़ते भी नहीं वो भी असी पढ़ाने हैं, उन्हूं बैठ के सुनते भी नहीं, क्योंकि इन्ना अज के इंसान को टाइम कित्थे है, सानू की पता है कि वह बाणी सानू की कहती है, साढ़े विच की कमी है।
पढ़न का तो तद ही फायदा है, पढ़ाने का भी ता ही फायदा है, को बैठ के सुनिए जो साडे विच कमियां है उन्होंने असं दूर करिए। पता लगता है जब बुरे कर्म का नतीजा भुगतने वास्ते असं फिर किसी इंसानी जाने में आने हैं। तुम देख लो ऊंट सड़कों के उत्ते एक्सीडेंट हो जाता है, अजकल तो ऐसा जमाना है बंदे की कदर भी पशु जिनी हो गई है, कौन पूछता है। नहीं तो आम तौर के उत्ते असं ऊंट तो देखते ही हैं, बौल देखते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है, लत्तां टुट जांदियां हन, तो सड़कों पर उन्होंने असं उस तरह ही छड़े आने हैं। किस तरह उन्होंने जींदियां नूं असीं अखां नाल वेखने हैं, जानवर अखां कढ़ी जांदे हैं, जिंदे हुंदे आ उह, उन्हां नूं कां कुत्ते खा रहे हुंदे हैं, उह आपदी सहायता खुद नहीं कर सकते, कोल दी इंसान लंघदा है, असीं उन्हां दी सहायता नहीं कर सकते गे। सोच के देखो कदे ठंडे दिल ने यह सोचा किसी वक्त ये साडे तुहाडे नालों अच्छे इंसान होण, छेड़ छाऊकार होण, इंसानी जामे दीआं जिहड़ियां गलतियां कीतियां सन वो अजे भुगतान कर रहे हैं कि असी नहीं करांगे। मुसलमानों की पवित्र किताब दे विच आउंदा है कि जब असी उच्चे जामिआं विच गलतियां करते हैं सानू नीचे जामिआं विच जाना पैंदा है। कबीर साहब कहिंदे है अस्थावर जंगम कीट पतंगा अनक जन्म कीने बहु रंगा, अनेकां जन्म असी पाए दरख्तां दे कीड़े पतंगियां दे, ऐसे कर हम बहुत वसाए जब हम राम गर्भ होए आए। कई बारी असी कर वसा वसा के चले गए हैं माता के गर्भ विच, कई बारी आए कई बारी गए। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहते हैं कई जन्म पे कीट पतंगा कई जन्म गज मीन करंगा, मछियां दे भी पाए कीड़ियां दे भी पाए हिरना दे भी पाए। तुसीं देख सकते हो हिरना की की हालत है, पिछे शिकारी आता है गोली मारता है फट्टड़ हो जाता है, वो भज नहीं सकता, आपकी बोली विच वह भी पकार करता है पर कौन सुनता है। इस वास्ते महात्मा सानू दसते हैं कि जब इसका फल भोगते हैं पता लगता है परमात्मा ने इंसानी जामा बड़ा ही सानू उच्चा दिता है। फिर किहड़ा असीं जे संतां महात्मा को आने हैं, संत महात्मा सानू दसदे है कि सब बीमारियां दी दवाई नाम है, ये दुनिया रोगी है इहदे विच नाम ही दारू है, लेकिन फिर भी अगर असीं मालक दे पैरां कोले आने हैं कोई उच्चे भागां वाला ही होएगा जिहड़ा कोई नाम की दौलत मंगदा होएगा। नहीं तो आम तौर दे उत्ते असीं अपनियां समस्या सब तो पहला अगे खड़ियां करदे हैं। कबीर ने कहा कोई कहिंदा बीमारी दूर हो गए, कोई कहिंदा बेरोजगारी दूर हो, कोई कहिंदा मेरा ये काम हो जाए, तुसी देख लो फिर किहड़ा वो आपदे ते रहम करता है। ये चीज़ां मंगदे हैं मिल जाणगियां, उत्थे होर कमियां खड़ियां हो जाणगियां। महाराज सावन सदा ये कहानी सुनाउंदे हुंदे सीगे, महाराज कृपाल ने भी कई दफा ये कहानी सुनाई कि एक आदमी कट्ठे खूह दे विच डिग पिया, उन्हें चीखो पकार तां कीती, कोई आदमी कोल दी जा रहा सीगा उसने देखिया कि इंसान का बच्चा खूह च डिग्गिया होया है, इस नूं कढो। उसने रस्सा लमकाया, भाई रस्से नूं पकड़ असीं उपर खिंच लैंदे हैं, हुण जे तां उह समझदारी तो कम लैंदा रस्सा पकड़दा बाहर आ जांदा, जो मर्जी है उस तो बाहर आके पुछदा, लेकिन ने ऐसा नहीं कीता। वो बिच सवाल करने उन्हें शुरू कर दिते, कहिंदा ये खूह किसने लाया है, ये क्यों जंगल विच लाया, ये ढह क्यों गया। फिर पुछदा है कि मैं खूह क्यों डिग्गिया, उन्हें उपरों कई दफा क्या वो प्यारिया तू रस्सा पकड़ जल्दी बाहर आ, मैनू भी टाइम है तू ये गल्लां बाहर करी। वो कहिंदा मैनू त्यों दस इस खूह दे विच किन्ने क बंदे आ सकते है। उन्हें खिंच के उत्तों रस्सा छड़ दिता, कहने लगा तेरे वर्गे बेवकूफ बथेरे आ सकते है। हुण तुसीं सोच सकते हो यही हालत साडी है, असीं संतां कोले जाके इस तरह दीआं गल्लां करदे हैं जिन्हां का कोई मतलब नहीं हुंदा गा।
ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਲਈਏ, ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰੀਏ, ਫਿਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ। ਸੰਤ ਸਾਨੂੰ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆਓ ਦੇਖੋ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜੋਤ ਰੂਪ ਨਾਦ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਸੇ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਸਵਰਨ ਦੇ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਸੀਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕਿਸੇ ਦਰਿਆ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ ਉਸਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਰੀਰੋਂ ਭਾਲਣ ਕੋ ਬਾਹਰ ਜਾਏ, ਨਾਮ ਨਾ ਲਏ ਬਹੁਤ ਵਿਗਾਰ ਦੁੱਖ ਪਾਏ। ਜੋ ਸਰੀਰ ਦੇਹ ਵਜੂਦ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਭਾਲਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਉਂ ਤਿਲ ਮਾਹੀ ਤੇਰ ਹੈ ਜਿਉਂ ਚਕਮਖ ਮੇ ਆਗ, ਤੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਤੁਝ ਮੈਂ ਜਾਗ ਸਕੇ ਤੂੰ ਜਾਗ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਲਾਂ ਅੰਦਰ ਤੇਲ ਹੈ, ਪੱਥਰ ਅੰਦਰ ਅਗਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਪਿਆਰਿਆ ਅਗਰ ਜਗਾਈਦਾ ਤੂੰ ਜਗਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਪਿਓਰ ਹੈ, ਪਵਿੱਤਰ ਹੈ, ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰੂਰ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਨਿਰਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਗੇ ਕਿ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਮਤ ਕੋਈ ਸਮਾਜ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਗੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰਨ ਦਾ ਮਤ ਹੈ। ਜਦ ਵੀ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਏ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਰ ਸਮਾਜ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਗਏ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ। ਸਾਈਂ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਅਨੇਕਾਂ ਵਾਰੀ ਗੰਗਾ 'ਤੇ ਗਏ, ਵੇਦ ਪ੍ਰਾਣ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ, ਵੇਦ ਪੁਰਾਣਾ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਥੱਕੇ, ਸਿਜਦੇ ਕਰਦਿਆਂ ਖਿਸਗੇ ਮੱਥੇ, ਨਾ ਰੱਬ ਤੀਰਥ ਨਾ ਰੱਬ ਮੱਕੇ, ਜਿਸ ਪਾਇਆ ਤਿਸ ਨੂਰ ਅਨਵਾਰ, ਜਿਹਨੇ ਪਾਇਆ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਪਾਇਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫਕੀਰ ਸੀ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਮੱਕੇ ਗਿਆ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਦਾ ਸੀਗਾ। ਗੰਗਾ ਕਿਉਂ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮੱਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਓਨਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਸੀ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੂ ਤੀਰਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਸਚਿਆਈ ਦਾ ਆਸ਼ਕ ਸੀਗਾ। ਅਗਰ ਜੇ ਮਸੀਤੇ ਬੈਠਣ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਿਲਦਾ, ਉਹਦਾ ਪਿਤਾ ਵੀ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਸੀਤ ਦਾ ਬੜੀ ਦਾ ਕਾਜੀ ਰਿਹਾ, ਮੌਲਵੀ ਰਿਹਾ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਖੁਦ 40 ਸਾਲ ਮੌਲਵੀ ਰਿਹਾ ਉਸੇ ਮਸੀਤ ਦਾ। ਪਰ ਤੜਫ ਤੜਫ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਖੋਜ ਖੋਜ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉੱਚਾ ਵਕਤ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ, ਦਿਲ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਜਦ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਮਸੀਤੇ ਬੈਠਣ ਨਾਲ, ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਕੀ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਾਬੰਦ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਕੜ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਰਤ ਆਏਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਏਗੀ? ਖੋਜ ਕੀਤੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਭੁੱਖੇ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਪਿਆਸੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਖੋਜ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਉਪਾਅ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਮੀਆਂ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਬਾਂਗਾਂ ਦਿੰਦਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਰੋਜ਼ੇ ਜਗਾਤ ਵਗੈਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਅੰਦਰ ਨੂਰ ਦੇਖਿਆ, ਕਦੇ ਉਸ ਕਲਮੇ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਆਤਮਾ ਜੁੜੀ ਜਿਸਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮਸੀਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਹੁਣ ਆਲਾ ਪਾਤਰ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਅੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਣੀ ਵੀ ਅਸਮਾਨ 'ਚ ਬੱਦਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਦਿਲ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਝੂਠ ਬੋਲਣ 'ਚ ਕੀ ਫਾਇਦਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਐਸਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਜੇ ਤੂੰ ਉਸ ਕਲਮੇ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ, ਕਲਮੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਕਤ ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਲਮਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੈ। ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਸ ਗਿਆ, ਖਿਆਲ ਆਇਆ। ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਇੱਕ ਜਿਮੀਦਾਰਾ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਰਾਣੀ ਜਾਤੀ ਦਾ ਸੀ, ਰਾਣੀ ਕਾਸ਼ਤਕਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਪਾਸ ਗਿਆ, ਅਨਾਇਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਇਹ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਅਗਰ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਪੋਥੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮਿਸਾਲਾਂ ਦੇਊਂਗਾ ਇਹਨੇ ਸਮਝਣਾ ਨਹੀਂ ਗਾ,
वो गंढियां दी पनीरी ला रहा सीगा, जाके पुछन लग्या कि महाराज जी मैं रब नूं पाउण वास्ते आया है, कलमे नूं पाउण वास्ते आया हाँ, मैनू कोई उहदा साधन तरीका दसो किस तरह मिल सकता है। वो कहण लगे भी देख बोलिया रब का की पाउणा, इधरों पुटना इधर लाउणा, बस इन्ना कु कुछ ही है। वह खेती एक पासे पुट के दूजे पासे, लेकिन उस बात तो वेखन च छोटी है, लेकिन ये राज बहुत वड्डा छुपया होया है। वह की सी लोक लाज, दुनिया चो मन नूं अखेड़ के परमात्मा वाले पासे लाउणा। सानू पता है जब असीं भगती करन लगदे हैं, छोटी उम्र है तो माता पिता भी ताने मेणे मारदे है, पुत्र त्यागी हो गया, कई अखौती साधुआं पास भी ले जाते हैं कि पता नहीं भूत प्रेत है, इसे छाया है कोई, थोड़ा बहुत देखो। ये सारे नाल ही गुजरी है। गुरु नानक नूं काफ़ी भूत प्रेतां वालों के पास ले जाया गया, वैदा पास ले जाया गया। वो आप आपकी हड्डी लिखते हैं कि भोला वैद बुलाया वैदगी ते पकड़ ढोले बां, वो नब्ज नूं देखदा है। ਪੋਲਾ ਵੈਦ ਨਾ ਜਾਣੀ ਕਰਕ ਚਲੇ ਜੇ ਮਾਂ, ਉਸਨੂੰ ਮੇਰੀ ਲੱਗੀ ਦਾ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਦੀ ਅਗਨੀ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਹ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਗੀ। ਪਿਆਰ ਨਾ ਪਹਾੜ 'ਚੋਂ ਮਿਲਦਾ, ਨਾ ਸਮੁੰਦਰ ਦੀ ਤਹਿ 'ਚੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਉੱਗਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਵਪਾਰ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਵਿਕਦਾ ਹੋਵੇ। ਪਿਆਰ ਹੈ ਦਿਲ ਦੀ ਲਗਨ, ਇਹ ਆਤਮਾ 'ਚੋਂ ਫੁੱਟ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। प्रेमी उन्ना चिर चैन नहीं लैंदा गा जिन्ना चिर जो आत्मा चाहती ना मिले। सच्चे प्रेम दे विच कोई भी मंग नहीं हुंदी, कोई मैल नहीं हुंदी गी, कोई गर्ज नहीं छुपी हुंदी दुनिया की तरह। इह दा है सच्चा प्रेम। मैं अपनी हड्डी ती दसदा हुंदा, इसे थां साडा भाई आया, हाल चाल पुछिया। मैनू कहिंदा मैनू कुछ आदमी मिले सी कि कृपाल ने तेरे उपर जादू टूड़िया है, अंबरसर तेरे ते बिजली लवा लैणे है। ये कोई किसे एक ना नहीं, सारे ने बीजदी रहिंदी है। माता पिता कहिंदे है बच्चा त्यागी हो गया है। हुण तुसीं सोच के देख सकते हो कि असीं अपने दिमाग नूं वेहदे नहीं कि साडा खराब है, जे इन्हां लोकां दा खराब है। तो महात्मा के कहने का भाव इतना ही है कि लोक लाज जी है ये सब तो वड्डी है। हुण बुल्ले शाह जिहड़ा सीगा दिल च ख्याल आया कि लोक लाज नूं किवें दूर किया जाए, किस तरह इस नूं अंदरों कढ़ी जाए। प्यार प्यार ही हुंदा है। कई ऐसे कम किए बुल्ले ने कि जिहड़ा जारा देखण वालों नूं अच्छे नहीं लगते सन। पहला तो लोगों ने निंदा की थी, एक किड्डी उच्ची जात का आदमी सी, सज्जद होके मुसलमानों के अंदर सज्जदा की पूजा करते हैं मुसलमान फिर के। एक अरानिया की सुगत विच गया है, इन्हें आपके खानदान में धक्का लाया है। फिर उन्हें सोचा जो लोग चुप करन लगे, आखिर सानू पता ही है किसी तो अपराध हो जाए, उसनों असी आम तौर पर गधे उपर चढ़ाने हैं और गधे के मगर लाने हैं। तो बुल्ले ने इस तरह के जानवर गधे ले ले है। लोगों ने कहा देखो जो रही खही सी सजदा की इज्जत वो भी ये बर्बाद कर रहा है, खोतियां चार रहा है, कितनी बुरी गल कर रहा है। इस तरह फिर जब लोग चुप करते हटे, वो ड्रामे वाले नाल रल गया, बाजा बजाने वाले दे नाल उन्होंने साजबाज नचे गाए। हर एक ने कहा वेखो हुण की करता है। कर्मकांड दे विच बुढ़ा फसया होया सीगा, वो कहिंदा सी जिहड़ी मेरी भगती है यही उत्तम है। रोज माला फेरदा सीगा। किसे ने एक नवाब, वो वक्त ही इहे जे हुंदे सन, तकड़े लोग माड़ियां दीआं बहु बेटियां उठा ले जांदे सन किसे गरीब दी।
घर वाले नूं तकड़ा नवाब उठा के लै गया। उन्हें फरियाद की उदू छोटियां कोले, वह कहन लगे देख भाई ऐसा कम तो बुला ही परोपकारी है, वह कर सकता है, जे करे तां। बुले कोले आया, बेनती की, वह कहन लग्या भी तू देख कितने ड्रामे वाले है, वह सिख्या सिखाया तो सीगा ही। उत्थे गया, थोड़ा बहुत चिर खड़िया, आखिर तवज्जो रखी, क्योंकि संतां दी तवज्जो नूं उही जानदे है जिहड़े अंदर जांदे है कि किन्नी तवज्जो दे विच मैगनेट दा पता लगदा लोहे नूं, जद उहदे दायरे च आउंदा है उह किस तरह खिच लैंदा है। इच्छा धारी सप जिहड़ा है उह शिकार ते खुद नहीं जांदा गा, उह पास खिच लैंदा है। इसे तरह संतां दी तवज्जो जिहड़ी है ये भी बड़ा कम करती है, तवज्जो ही है। हजारों लखों मीलों के उत्ते बैठा होवे तो किस तरह उसकी संभाल करते हैं, वो सचखंड चो बैठे भी आपके बच्चों की संभाल करते हैं। ऐसे उदाहरण पत्र साढ़े को आते हैं कि महाराज सावन में वक्त हो गया, शरीर छिड़े नूं काफ़ी टाइम हो गया है, वो अज भी आपकी आत्मा दियाँ पच्छम भी ये संभाल कर रहे हैं। इस तरह महाराज कृपाल हिंदुस्तान की तो गल ही की करनी है कि बाहर अगवाही देंगे लोग कि वह महान ताकत साढ़े पास आईया और संभाल की। इस तरह बुले शाह ने कहा कि उथे बाग सीगा जिथे उसका घर सीगा, कह लग्या भी देख अंबा वाला बाग सुनेगा, अंबा वाली गली सुनेगी खजी वाला बाग, खोतियां वाला साध बुलावे सुती है ता जाग, चीना इंज छड़ीदा यार। बे तैनू वो साध बुला रहा है, वो औरत इंतहा उथे आ गई है। बुला कहन लगे तू आपके पति ना जा भाई, किसी ने घरे आके दसिया बुढ़े को देख पहला का तुहाडा नाम उच्चा खोतियां चारदा सी, फिर ड्रामे वाले नाल फिरदा सीगा, साध बन गया, की उन्हें किते किते है, हुण नचदा फिरदा है। बुले दे पिता का कोई हद ना रही, नाराज होया, सोटी हाथ च है, माला हाथ च है, तुरया आंदा है। बुले दे दिल च ख्याल आया कि सारी जिंदगी इसने माला फेर फेर के कढ़ दिती है, ये अंदर नहीं गया, चलो जिथे होरां ते दया कीती अज बाबे बुढ़े ते ही दया करो। बुले ने तवज्जो भर के शब्द बोलिया, कहन लग्या भी लोकां दी जप मालियां ते बाबे दा जप माल, सारी उम्र जपेंद्या ते खुथ ना सक्या वाल। बे लोकां दीआं ते छोटियां छोटियां माला है ते बाबे दा वड्डा सारा माला है, सारी उम्र जपद्या कढ़ दित्ती उही काम उही क्रोध उही लोह मोह हंकार ते चीना इंज छिड़ी दा यार। तवज्जो भर के रंग दिता, हुण जिथे बाबा हटाउण गया सीगा ते बाबे ते भी नाम दा रंग चढ़ गया। हुण लाहौर दी मसीत बड़ी बादशाही मस्जिद, वो दोने प्यो पुत उस दे मौलवी सन, वो सारी लोक लाज छड़ के बाजार दोने नचन लगे, ते बुढ़े ने नाल ही सदर रला दिती पुत्र जिन्हां दे रंग रंगीले मापे लेंदे तार ते चीना इंज छड़ी दा यार। ये मैनू रंग जो मिलिया मेरे पुत्र की भगती जो मिलिया है। इस वास्ते महात्मा सानू प्यार दे नाल दसदे है, जदों वो परमात्मा मेहर करता है, मैं दसदा हुंदा कि जब बारिश आउंदी है आसमान विच बदल हो जाते हैं, इस तरह वो परमात्मा जब साढ़े ते मेहर करता है, साड़ी आत्मा के अंदर तरसी उठती है, असी सच झूठ का निर्णय करते हैं कि सानू वो चीज़ सच्ची मिले जिहड़ी कदे फना ना होवे नाश ना होवे। उहदी खोज वास्ते ही असी मंदरां च जाने हैं, गुरुद्वारां च जाने हैं, मसीतां विच जाने हैं,
जो खोज पूरी नहीं होंगी गी फिर असं उन्होंने सवाल करना शुरू करते हैं, जो साडा पूरा नहीं करते गए फिर असं आसे पासे होर देखते दे हैं कि कितों साडा ये मसला हल हो गए। सिर्फ ये उन्हों का ही ये हालत होंगी है जिन्हों के अंदर दिलों और तड़ पैदा हो गए, वो सानू जब खोज करदे नूं मिल जाते हैं वो सानू प्यार नाल समझाते हैं कि देख भी प्यारिया जब बदलों चो बरसात बढ़ के जमीन पर पानी आता है वो बिल्कुल साफ हुंदा है, जब गंदी रूड़ियां ते आके पै जाता है वो पानी कट्ठा होकर नीवें थां ते खड़ जाता है, उहदे विचों बदबू आउंदी है, जब फिर उन्हूं सूरज की तपश मिलती है वो बखारात बन के पानी उड़ता है, बदला जाके समा जाता है, फिर उन्हें पता लगता है कि गंद कोई होर चीज़ सी, बदबू कोई होर चीज़ सी, मैं तो पहला भी साफ सी हूँ भी साफ हाँ। इस तरह साड़ी आत्मा तो प्योर सी पवित्र सी, लेकिन ये थले वाले मंडलों के आके जिथे कि मन का राज है ये अति मैली हो गई, अपने आप में भुल गई। जब साड़ी आत्मा फिर वो शब्द की तपश नाम की तपश पा के उपर जाती है फिर इन पता लगता है कि मैं तो एवं ही विशे बकारा के गंद विच गंदी हो रही। ये मालिक च मिल जाती है, इस वास्ते थोड़े अगे स्वामी जी महाराज का छोटा जा शब्द रखा जाता है, गौर ना सुनने वाला है जी। ਬਚਨ 41 ਫੁਟਲ ਸ਼ਬਦ ਪਹਿਲਾ ਸਾਰ ਵਜਨ ਪੰਨਾ 300 ਪਹਿਲਾ ਖੋਜ ਤਰਹੀ ਪਿਆ ਪੰਥ ਮਰਨ कहते हैं मैं उस परमात्मा दिन रात, क्योंकि जिस चीज़ की साढ़े दिल दिने तड़फ है रात में सुखने उन्होंने ही आने है, जिसकी दिने खोज है लगन है रात में भी सानू उस की खोज रही है। स्वामी जी महाराज कहते हैं असी बड़ी खोज की हर जगह उसने ढूंढिया, गुरु रामदास जी भी अपने दिल की लगी दसते हैं अंतर प्यास उठी प्रभ केरी सुन गुरु बचन मन तीर लगई है, वो कहते जो साढ़े दिल के प्यास उठी असी उस परमात्मा की हर जगह खोज की। जब गुरु अमरदेव जी नूं मिले उन्होंने ये मसला हल करने वास्ते पूछया, वो कहते भलिया लोका वो परमात्मा तो तेरे अंदर बैठा है, कहिंदे उन्हां दा बचन तीर दी तरह साडे दिल च खुब गया वी ओहो साडे अंदर पवित्र ये चीज़ असी उस नूं मिल ना सके पा ना सके। जब उन्हां दे कहे मुताबक अंदर गए दर्शन किए रूह आत्मा उत्थे लोट पोट हो गई, आकल बिकल पई गुर देखे हों लोट पोट होए पई है, यही स्वामी जी महाराज कहते हैं भी असी दिने भी तड़फे रात में भी तड़फे बड़े बड़े ही असी जगह गए, कह लगे हर जगह बताई। जदों उन्होंने खुद नहीं चैन सी जिन्हों के पास गए सी सानू की चैन आनी सी, जन्म बीत गया वो दिल की लगी नूं कोई बजाने वाला ना मिलिया। परमी माया
बड़ी पकार की, बड़े बड़े मठा च गए, बड़े बड़े जपियां तपियां कोले गए, योगियां कोले गए, कह लगे जिथे गए माया का पसारा होर उथे कुछ सुन ना मिलिया, एक दूसरे की नुक्ताचीनी मिली। कहते सब ही बाहर मुखी कर्मकांड के उलझे हुए है, बड़ी पकार की सानू परमात्मा मिलाओ, सानू परमात्मा दे मिलन दा शौक है। मैं अपनी खोज के मुतलक दसदा हुंदा है कि मैं अपनी जिंदगी दे विच काफ़ी समाजां च गया। मैं ये भी दसदा हुंदा है कि मैं कभी भी किसी की निंदा नहीं की, जे किसी च कोई कमी नज़र आई चुप करके उत्थों उठे आए, मुड़के नहीं गए, लेकिन खोज आपकी जारी रखी। भाई सारे गिदड़ रंगे नहीं होंगे, कितने कोई शेर भी होंदा है। आखिर बाबा बिशन दास के पास पहुँचे, बाबा बिशन दास के पास बहुत सारे लोग बैठे सन। कोई कहता सी जी मैनू बीमारी का तरीक, कोई होर दसदा सीगा साढ़े ते आ झाड़ा फूकी करो। बाबा बिशन दास इस पखंड के सख्त बरखिलाफ होंगे सन, वो सच्चाई पसंद सन। वो कह लगे देखो अगर तागे तरीक नाल धूनिया नाल कुछ हुंदा होवे तां तुसीं गर्मी ना आउण दिया करो, सर्दी ना आउण दिया करो। अगर ये तो रुतां तब्दील नहीं होंदियां तुहाडी बीमारी किस तरह तरीक तागे दूर कर देंगे, लोगों का धन किस तरह तुहाडे घर विच आएगा। मैं दस दिन हुंदा है कि मैं एक दफा अपनी भैन दे घर गया, उहदा चाटी दे नाल तबीयत बढ़ा होया। मैनू देख के बड़ी हैरानी हुई, मैं पूछया कि ये तबीयत बढ़ा है। मैनू कहण लगी कि साडा जिहड़ा गवांढी सी ना उन्होंने तबीयत घर च पा दिता, जिहड़ा घर का क्यों सी सारा उन्होंने उठ जाता सीगा। मैं कह मैं तड़के उठा सी, मक्खन ना लोगों का थोड़े घर में तुरै आता सीगा। हुण तुसीं देख सकते हो कि इसकी की बहन की कोई दवाई है। लकमान 73 वैद बड़े अच्छे होए, मुर्दे नूं जिंदा कर सकते सी। मैं उन्हां दीआं किताबां वैदिक दीआं अच्छी तरह पढ़ियां हन, खोजियां हन। मैं किसे नुक्से दे अंदर भरम की दवाई नहीं पढ़ी, वहम की दवाई नहीं पढ़ी, बीमारियां दे नुक्से अच्छे अच्छे पढ़े है, मैं खुद करदा रहा हाँ। हुण तुसीं देख सकते हो की लोड़ है किसी नूं वंड वड़ेवा पाउण दी, पट्ठे पाउण दी, तरीत करा लिया लोगों का क्यों करे आ जा करेगा। महात्मा प्यार ना कहिंदे आ कि इस दे विच तुहाडा की फायदा है, की तुहाडा फायदा है, की है अज्ञानता है। तो बाबा बिशन दास उन्होंने बड़े प्यार ना कहण लगे देखो भी बेटा ये तुहाडियां बीमारियां तुहाडे पिछले कर्मां दीआं हन, अगे वास्ते तां तुसीं जन्म सुधारो, अच्छी सोभ दे विच जाओ, अच्छी सोभ दे विच जाओगे तुहाडा फायदा होएगा। चलो थोड़े ना जो हो ही है तुसी आप नेक बनो, जे तुसी आपकी औलाद का सुख मानना चाहते हो, बच्चों को सुख देना चाहते हो, असी ये सोचते हैं कि साड़ी औलाद नेक बने खुद ना बनिए, ये किस तरह हो सकता है। साढ़े सतगुरु बाबा सावन सिंह जी महाराज बड़ी प्यार भरी कहानी दस देंगे दे सी, मां सत्संग दसदा हूं मैं कि किसी लड़की का प्यार सी किसी बादशाह के लड़के नाल। वो लड़की वाले तो रिश्ता मंगया, उन्होंने ना दिता। लड़की कहन लगी कोई बात नहीं, मैं शाम को अपने घरों साझ नहीं लै आऊंगी, आप चले जावे, क्योंकि अज की तरह जीपा कारा तो नहीं होंगे सन। थोड़ी जी रात पई, वो लड़की लिया ही करो संघनी, दोनों जने बैठ के जान लगे। रस्ते दे विच एक छोटा जा नाला पै रहा सीगा, वो लड़की दूरों कहन लगी मुहारी खिच, ताकि इहनू आदत पानी च बैठण दी है। बड़ी जल्दी देने कहन लगी कि इहदी मां नूं वी इह आदत सी। कोई वक्त हुंदा है कि पता नहीं किस लफ्ज़ ने साडी जिंदगी पलट देनी है। इस वास्ते संतां ने सत्संग ते जोर दिता हुंदा है, एक दिन नहीं दूजे दिन सही दिल च ख्याल आया कि वेखो भी पशु पंछियों के उत्ते भी
ਇਹ ਅਸਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਦੀ ਮਾਂ ਪਸ਼ੂ ਦੀ ਚੰਗੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਜ ਇਸ ਲੜਕੀ ਨੇ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਪੇਟੋਂ ਬੱਚਾ ਹੋਏਗਾ ਕੀ ਉਹ ਬਦਮਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ? ਕਿ ਮੇਰੀ ਲੜਕੀ ਹੋਈ, ਉਹਨੇ ਐਸਾ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਬਦਨਾਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ? ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਚ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਘਰੇ ਭੁੱਲਿਆ ਹੈ, ਅਜੇ ਰਾਤ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ ਲੈ ਕੇ। ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿਹੜਾ ਮਨ ਬਦਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਘਰੇ ਆਏ, ਮਹੱਲ ਦੇ ਕੋਲ ਉਸ ਊਠਣੀ ਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਦਿੱਤੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਦੇਖ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਦੇ ਘਰੇ ਆਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਣੀ ਬਿਹਤਰੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੈਸੇ ਬਾਪੇ ਵੈਸੇ ਬੱਚੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਬੜੀ ਪੁਕਾਰ ਕੀਤੀ, ਦਾਦ ਕੀਤੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਭੇਖ ਹੈ ਸਭ ਮਾਇਆ ਦੇ ਕੈਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਭੇਖ ਭਿਖਾਰੀ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਆਪਦੇ ਬੰਸਾਵਲੀ ਗੁਰੂ ਵਾਸਤੇ। ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਅੱਜ ਵੀ ਐਸਾ ਵੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੀ ਅਜੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਲ ਜਾਂ ਛੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਗੇੜਾ ਮਾਰਦੇ ਆ ਘਰੇ, ਘਰਾਂ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਚੜਾਵਾ ਚਾੜਦੇ ਹੈ, ਬਸ ਫੋਕੀਆਂ ਸੀਸਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ, ਇਹਦੋਂ ਵੱਧ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਸਾਵਨ ਸਿੰਘ ਆਪਦੇ ਬੰਸਾਵਲੀ ਗੁਰੂ ਵਾਸਤੇ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਿੱਦੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਮ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਘਰੇ ਆਇਆ। ਅੱਗੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਰੁਪਇਆ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਰੁਪਇਆ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ 10 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਲੈ ਬਾਬਾ, ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਤੈਥੋਂ ਛੁੱਟੇ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਸਾਥੋਂ ਛੁੱਟ। ਸਾਨੂੰ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਗਏ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ, ਹੁਣ ਨਾ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਆ ਨਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਨਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਭੇਦ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੀ ਘਾਟ ਹੈ ਜੱਟ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਨਹੀਂ। ਦੇਖਾ ਦੇਖੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਕੱਠ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਾਇਆ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ, ਸੋਨੇ ਦੇ ਮੰਦਰ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ, ਨਾਮ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਉੱਚੇ ਭਾਗ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਭੇਦ ਬਤਾ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਰੱਬ ਮਿਲ ਗਏ ਪੂਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦੇ, ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦੇ ਗੇ, ਬਲਕਿ ਉੱਪਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸਾਧਨ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਦੇ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਤਰੀਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ, ਬਲਕਿ ਉਹ ਨਾਲ ਹੋ ਕੇ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਦੇਹ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਵੀ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਦੇਹ ਧਾਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੱਸੀ ਹੋਈ ਜੁਗਤੀ ਸਿਮਰਨ ਕਰਕੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸੰਗਲ ਕਮਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਅਸੀਂ
उस मंजिल नूं भी तय करते हैं। सूरज चंद्रमा सितारों तो उपर भी चले जाने हैं। इत्थे स्थूल देश दे विच स्थूल माया है, ब्रह्म गुप्त है, संकल कमल दे विच माया ब्रह्म बराबर बराबर हैं, बल्कि माया का फिर भी उत्थे जोर है। जब असी उपरों जो घंटे की आवाज आ रही है, सतगुरु उसनों पकड़ा है उपर चल, असी ब्रह्म देश विच जाने हैं और सतगुरु उत्थे शब्द रूप है, उत्थे माया जिहड़ी है वराय नाम हुंदी है और ब्रह्म जिहड़ा है पहली मंजिल नाल वह प्रगट हुंदा है। जब उन्हां दी दया नाल उपरले शब्द नूं पकड़ के फिर असी पार ब्रह्म दे विच जाने हैं, उत्थे प्योर शब्द है और गुरु प्योर शब्द रूप धारदा है और साड़ी सुरत जिहड़ी है ये भी उसे दी शिक्ष बनती है। इस वास्ते आप कह लगे ये सतगुरु का काम है कि दसदा है कि किस तरह सुरत नूं कट्ठी करना है, सिमरन दे जरिए किस तरह अखां दे पिछे लिया के सुरत नूं कल्यारना है, किस तरह सूरज चंद्रमा नूं असी पार करके गुरु स्वरूप तक पहुँचना है, किस तरह अंदर जाके आत्मा सच्ची देवता बनती है, सच्चा शिष्य कह लो उसनूं और आत्मा नूं सच्ची सेवका कह लो तुसीं। इसे नूं गुरु नानक ने कहा सीगा, योगियों ने पूछा तेरा कौन गुरु है, तू किहदा चेला है, तो कह लगे शब्द साडा गुरु है, आत्मा साडी शिष्य है, सेवका है, शब्द गुरु सुरत तुम चेला। इस वास्ते आप कह लगे कि यह सतगुरु की दया सी, मेहर सी, मंजिल दर मंजिल वह सानू अंदर लै जाता है, वह बाहरले रीति रिवाज के नहीं पसंदा गा और ना साढ़े तो आसान ही करता है। इस वास्ते जिन्ना चिर संत दे विच बैठे है वह कदे भी किसी को नहीं कहेंगे गए कि तुम सानू गुरु को या सानू पीर को या महात्मा को, वह कह लगे नहीं सानू वड्डा भरा समझ लो, दोस्त समझ लो, बुजुर्ग कह लो, लेकिन अंदर जाके देखो सब तो पहला कि सच्चाई की है। जी गगन मंडल में पहुंच कर अनहद बजवाया, यपि तपि मोनि मकी यत्र योग कहे दुर्लभ दर्शाया। कह लगे बाहर गए जति तपि मोनि मिले, लेकिन जेड़ा सुर शब्द अभ्यास सीगा जो मुक्ति का साधन सी दुर्लभ सी जिहदी कोई कीमती नहीं, कह लगे ये किसी ने दसिया नहीं। सानू पता ही है कि जप उस चीज़ नूं कहा जाता है जिसनों आप वार वार याद करिए, किसी शब्द नूं बहुत सारे लोग इस नूं जपते हैं। मैं अपनी जिंदगी दे विच खुद 8-8 घंटे जपया है। किसी ने यह भी प्यार नाल दसिया कि इहनूं जिवें जपते जाइए उन्ने जप लिखते जाइए, फिर वो आटे दे विच रा के मच्छियां नूं पाओ, वो आटा मच्छियां खाणगियां, तुहानूं शीश देणगियां, ते सारा कुछ जिन्हां दे दिल अंदर तड़फ हुंदी है उन्हां नूं करना कोई मुश्किल नहीं हुंदा गा। इस वास्ते आप कहण लगे कि इहे जे साधन तां सानूं दसदे है। मोनी किहनूं कहिंदे है, जिहड़ा जवान ना ना बोले लिख के मंग लवे। जिंदगी च कईआं मोनियां नूं मिले हैं और देखिया है उन्हां दे अंदर हीरखा भी काम क्रोध भी अग भी भटकती देखी है, कईआं नाल वास्ता भी पिया है, दुनिया के पदार्थों वास्ते उन्हां दा हिरदा दूजिआं नाल वध कल्पना करता है। तुसीं सोच के देख सकते हो एक मोनी दे दो सेवक इत्थे सत्संग च भी है वो चले गए। मेरे कोल कई दफा तारीफ की सी, मैं भी पंजाब दे कोल गया, वो उसनों सत्संग दे विच सदन वास्ते गए कि बाबा आओ। बाबा नाराज हो गया, मैनू मौका मिलया दर्शन किते, जब उन्हें पंजा का नोट दिखाया, उन्होंने दिनों 5 रुपए काफ़ी होंगे सीगे,
बाबा बड़ा खुश होया, वध तो वध खुशी दी उहदी हद ना रही। कहण लग्या जी लिख के उहने दस्या कि मैं तां माया त्यागी होई है और थल्ले पड़दा बोरी दा चुक दिता भी इत्थे रख लिया। हुण तुसीं सोच के देखदे हो, महाराज सावन सिंह कहिंदे हुंदे सीगे बई जे जवान ना ना मंगिया लिख के मंग लिया बीमारी तो उही होई। गुरु नानक कहिंदे आ मोनी होए बैठा अदुती हिरदे कल्पन गाठा, जे जवान ना ना बोले की हो गया। जो हिरदा तो दुनिया के पदार्थों वास्ते तप रहा है। कबीर साहब कहिंदे आ अगर मोनी होना परमात्मा मिलता, जेडे गूंगे बोलते ही नहीं उन्होंने मिल जाना चाहिए सीगा, पशुओं मिल जाना चाहिए सी, वो बेचारे कदों गुफ्तगु करते हैं। नहीं, परमात्मा का जो रस्ता है वह पूरे संतान ही पता है। संत महात्मा कोई अपना रस्ता नहीं चलाते, ना गुरु नानक ने चलाया, ना कबीर ने चलाया, ना किसी होर ने वो रस्ता चलाया। वो उतना ही पुराना है जिन्ना कि इंसान पुराना है। जिस तरह परमात्मा साढ़े हाथ कन्न नक सब कुछ बनाता है, इस तरह परमात्मा आपके मिलने का रस्ता भी वो खुद ही बनाता है। उन्हों से घटा नहीं सकते, बधा नहीं सकते, तब्दील नहीं कर सकते गे। महात्मा उस रस्ते पर पाते हैं। ये सनातन तो सनातन है, पुराने तो पुराणा है। इस वास्ते आप प्यार ना कहते हैं ये मार्ग जो दुर्लभ सी परमात्मा दे मिलदा सी जिन्हां कोले गए किसी ने नहीं बताया, ये सिर्फ साडे गुरुआं ने ही सानू बताया है जी। ये मार्ग कोई ना कहे दुर्लभ दर्शाया, तन संत और सतगुरु आपके सतगुरु का धन्यवाद करते हैं जिन्होंने ना कौम छड़ाई ना मजहब छड़ाई ना साढ़े तो कोई उन्होंने यदा अवजाना ही मंगया। मुफ्त दे विच ही कहन लगे सानू आपका भेद दिता, साड़ी मदद की, इंसानी जामे विच आउण दा साड़ा जो मकसद सी वो पूरा होया। इस वास्ते आप कहते हैं कि संत महात्मा कि असी उन्हां दा की धन्यवाद करिए। गुरु नानक भी कहिंदे है बलिहारी गुरे अपने देवहारी सदवार, जिन मानस तो देर ते कीते करत न लगी वार। कहिंदे असी उन्हों बलिहार जाने हैं, कुरबान जाने हैं, तो साड़ी राक्ष बुद्धि तो देवता बुद्धि कर दिती। इस वास्ते कहिंदे असी उहदा की धन्यवाद करिए जिन्हें साथ कुछ भी ना मंगया, कौम ना छड़ाई, बाल बच्चे ना छड़ाए, पुत्र धियां ना छड़ाए जी। मन मत जग में फैलिया गुरमत में आया, सुरतवंत बिरले कोई जिन शब्द कमाया, राधा स्वामी भेद दे कहते। फिर अगे भागा की बात है, अच्छे कर्म हो तो असं सत्संग चाहिए, अच्छे भाग हो तो सानू अपनी कमियां का पता लगे, सत्संग पर अमल करिए, उदू उच्चे भाग हो सानू नाम मिले, फिर भी साढ़े भागा की गल है असी उसकी कमाई कर लग जाइए। इस वास्ते स्वामी जी महाराज कहते हैं कोई अच्छे भाग वाला सुरत बंध ही फिर उस नाम की कमाई करता है, आपके जीवन में सफल बनाता है। कहन लगे विरले विरले जीव है। सो सानू भी चाहिए है, स्वामी जी महाराज ने बड़े प्यार ना सानू दसिया कि किस तरह इंसानी जन्मा उत्तम है, ये बैठ के क्यों असी शब्द नाम की कमाई करनी है, क्योंकि परमात्मा ने सानू आपकी भगती का मौका दिता है। अगर ये जामा साढ़े हाथ विचों निकल जाता है फिर जिस तरह पशु पंछी अज तड़फते हैं तरसते हैं इंसानी जामे में,
ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਸਾਡੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੇ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ 'ਚ ਵੀ ਆਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਐਸੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਹੈ, ਐਸੇ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ, ਐਸੇ ਮੁਲਕ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਲੋਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਦੀ ਤਰਫ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨਮਤ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਇੰਨਾ ਫੈਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਓ ਪੀਓ ਮੌਜ ਉਡਾਓ ਅਤੇ ਨਰਕ ਨੂੰ ਜਾਓ, ਇਦੋਂ ਵੱਧ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਹੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਨਮਤ ਫੈਲਿਆ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨੂਆ ਹੈ ਉਹ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਗਾ? ਕਿ ਮਨਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨ ਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਮਨਮਤ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਤੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਰੀ ਜਾਓ। ਗੁਰਮਤ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਹ ਸਾਹ ਦਾ ਲੇਖਾ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਕਦਮ ਪੁੱਟੋ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਐਸਾ ਹਰ ਨਾਮ ਨਾ ਚੇਤਿਆ ਸੇ ਕਾਹੇ ਜਾ ਗਾਏ, ਇਹ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਦੁਰਲੱਭ ਹੈ, ਨਾਮ ਬਿਨ ਬਿਰਥਾ ਸਭ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਬਤ ਹਰ ਨਾਮ ਨਾ ਬੀਜਿਆ ਅੱਗੇ ਧੁੱਖਾ ਕਿਆ ਖਾਏ, ਮਨ ਮੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਫੇਰ ਜਨਮ ਹੈ ਨਾਨਕ ਹਰ ਪਾਏ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਇਹੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦਿਲ 'ਚੋਂ ਖਿਆਲ ਹੀ ਕੱਢ ਦਿਓ ਕਿ ਸਾਥੂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰਿਓ, ਜਿਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਏਡੀ ਦੁਨੀਆ ਬਣਾਈ ਹੈ ਸਭ ਕਾਸੇ ਦਾ ਉਹ ਮਾਲਕ ਹੈ। ਇਹ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੇਲਗਾਮ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਲਗਾਮ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਅਗਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਡਿਕਟੇਟਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮੌਤ ਹੀ ਨਾ ਆਉਂਦੀ। ਅੱਜ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਸਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਇਹ ਤਨ ਕਾਗਜ਼ ਕੀ ਕੁੜੀਆ, ਬੂੰਦ ਪੜਤ ਗਲ ਜਾਓਗੇ, ਤਹਿਤ ਕਬੀਰ ਸੁਣੋ ਭਾਈ ਸਾਧੋ, ਇੱਕ ਨਾ ਬਿਨਾ ਪਛਤਾਓਗੇ। ਸੁਰਤ ਵੰਤ ਬਿਰਲੇ ਕੋਈ ਜਿਨ ਸ਼ਬਦ ਕਮਾਇਆ, ਰਾਧਾ ਸੁਆਮੀ ਭੇਦ ਦੇ ਸਭ ਜੀਵ ਚਿਤਾਇਆ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ